Hello everyone, welcome back to the ARD Static MCQ series for the NEPAD exam. My name is Pooja Rawat and the topic for today's discussion would be animal husbandry. I hope aap sabhi ki preparation is going well. Now the exam is very close, so give your best, alright? Now before we start our session, all those people who are here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon so that you don't miss on the latest updates. You can also join our Telegram group wherein you can post your queries and you'll also be updated with the upcoming videos. Alright, let's start our session. This is the first question and it says which one is the smallest of the dairy breeds? So which of the following is the smallest dairy breed? Alright, so Gir, Jersey, Deoni, Brown Swiss and Vechur. Here the correct answer is Vechur. So this is the smallest cattle or the cow that is found in Kerala, right? So Vechur is the smallest dairy breeds. Now Gir, aapko Gir forest pata honge hai na, Gujarat mein hai. So Gir jo cow hai, this is found in the Saurashtra region of Gujarat, alright? Then we have Jersey, so this is an exotic breed and Jersey is a British breed. This is also a small sized cow, but Vechur is the smallest in the world in fact. Now we have Deoni. Deoni or isko hum bolte hain, Surti bhi bolte hain. Theek hai, Deoni ko Surti bhi bola jata hai and this is found in the Marathwada region. Marathwada region of Maharashtra jo hai, Maharashtra mein hai ye. And some parts of Karnataka, the Bidar area jo hai, wo Karnataka mein bhi milte. Then we have Brown Swiss. This is also an exotic breed and this is an American breed. Alright. So these are dairy breeds hai. Vechur is the smallest one. And Jersey and Brown Swiss, these are the exotic breeds. Alright. Remember the names and the region they belong to. These are very important. Moving forward to the next question. It says, identify the buffalo breed explained below. So, ye kuch traits diye gaye hain, inke baare mein kuch information di gayi hai buffalo breeds ke baare mein, aur aapko identify karna hai ki hum kis breed ke baare mein baat kar rahe hain. First one is, this is found in Haryana in Punjab. Alright. Now, the second statement is, it has tightly curved horn. ठीक है, जो horns है इसके tightly curved horns आपको देखने को मिलेंगे. Now this is the most efficient milk and butter fat producer in the yield, यानी कि milk yield जो है इसकी काफी ज़्यादा है. ठीक है, और it also has a high percentage of fat in its milk. So ये सारी की सारी जो characteristics हैं ये हमें बताती है Murra breed के बारे में. So Murra is the breed that is found in the Haryana and the Punjab region. Alright, and this is the most efficient milk producer. So, or I would say the milk yield of this buffalo breed is the highest. Alright, so it has an achievement of producing 32 kgs of milk in a day, and it made a world record. Alright, the next breed is Surti. So Surti, humne abhi padha tha, ye kya hai? Maharashtra region mein pai jati hai. Then we have Jafarabadi. Jafarabadi jo breed hai wo aapko dekhne ko milegi Saurashtra region of Gujarat mein. Okay? So this is found in the Gujarat region. And then next we have Bhadavri. So Bhadavri is found in the region of Northern India and the Central India, mostly in UP and the MP region. Alright? So Murra is the breed that is found in the Haryana and the Punjab. And agar aapko ye locations pata hoon breeds ki kis region mein kaun si breed paayi jaati hai, so you can easily identify these breeds. Alright. Now question number third is, choose the correct statement with respect to feed conversion ratio. A feed conversion ratio kya hota hai? First statement hai, the amount of crops or feed that is required for the production of a unit of meat, it is known as the feed conversion ratio or feed conversion rate bhi kehte hain. Isko aap simply samajh lijiye ki this ratio is equivalent to the input divided by output.
ठीक है, यानी कि कितना इनपुट देने में आपका कितना आउटपुट हो रहा है, आप कितना फीड जो है वो आप कैटल्स को देख रहे हैं या इन जनरल किसी भी एनिमल को दे रहे हैं, और वो फीड देने के बाद वो कितना आउटपुट जनरेट कर रहा है, कितना मिल्क जनरेट कर रहा है, और या फिर कितना मीट प्रोड्यूस कर रहे हैं. तो दिस इज द सिंपलेस्ट रेशियो ऑफ द फीड दैट इज यू आर गिविंग टू योर कैटल एंड द आउटपुट दैट दे आर प्रोड्यूसिंग इन द फॉर्म ऑफ मीट और मिल्क. दिस इज द फीड कन्वर्जन रेशियो. Now chickens have low FCR compared to the cows. अब low FCR का मतलब क्या है कि output ज़्यादा है ना. ratio अगर कोई होता है, देखिए 1/2 और 1/5 में छोटा कौन सा होगा, 1/5 जो denominator ज़्यादा है, ratio वो छोटा होगा, यानी कि जो output है वो क्या है, ज़्यादा है. denominator क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, तभी तो ratio छोटा होगा. यानी कि आप अगर चिकन्स को देखें तो कम इनपुट देने पे आउटपुट जो है वो ज़्यादा है. यानी कि आप सिमिलर काइंड ऑफ, यानी 1 kg फीड अगर आप काओ को खिला रहे हैं और 1 kg फीड आप चिकन्स को दे रहे हैं, तो चिकन जो है वो मीट ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे, आउटपुट ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे एज कम्पेयर टू दी काउस. तो चिकन हैव लो FCR वैल्यू, राइट, दैट मीन्स दे हैव मोर आउटपुट फॉर द सिमिलर अमाउंट ऑफ द इनपुट. So both of these statement are correct. याद रखिएगा FCR को. Now question number 4th is, what is the gestation period of goat? Gestation period क्या होता है? So this is the period of the fetal development, है ना, कि right from the conception till its birth. तो चाइल्ड की कंसेप्शन से लेके उसके बर्थ तक का जो पीरियड होता है उसको हम जेस्टेशन पीरियड कहते हैं, और ये पीरियड होता है जिसमें कि फीटल का डेवलपमेंट होता है इनसाइड द यूट्रस, राइट. सो गोट का जो जेस्टेशन पीरियड होता है वो है 150 to 152 days. तो एवरेज जो हम, इट मे वेरी फ्रॉम 145 to 155 days, बट एवरेज इसका 150 या 152 days का रहता है. ठीक है, जेस्टेशन पीरियड ऑफ काउ इज इतना. And humans का तो आपको पता है, it's 9 months around, right? Now question number 5th is, crossing of a hybrid with one of its parent or an individual genetically similar to its parent is called what? अब crossing of hybrid का मतलब क्या है, कि आपने दो breeds लिए A और B, कौन लीजिए, A breed का आपने bull लिया है और B breed का आपने cow लिया है, तो इनकी क्रॉसिंग कराने से, मेटिंग कराने से जो ऑफस्प्रिंग पैदा हुआ है, F1 मान लीजिए, तो उसमें क्या होगा, 50% आपके A के ट्रेट होंगे प्लस 50% आपके B के ट्रेट होंगे. सो ये तो हो गया हाइब्रिड, इसको हम हाइब्रिड बोलते हैं. नाउ इसमें बोला क्रॉसिंग ऑफ अ हाइब्रिड विद वन ऑफ इट्स पेरेंट, यानी कि अगर ये फीमेल है मान लीजिए, फीमेल चाइल्ड है, तो इसकी आप क्रॉसिंग करा रहे दोबारा से इसके पेरेंट के साथ, यानी कि ए ब्रीड के साथ जो बुल है. तो अब जो प्रोजनी आपको जो चाइल्ड मिलेगा, या फिर इस क्रॉसिंग को क्या बोलते हैं, ठीक है. तो इस ये हम क्रॉसिंग करा रहे हैं, पहले एक हाइब्रिड जनरेट किया, देन उस हाइब्रिड का उसी के पेरेंट के साथ या फिर उस जेनेटिकली सिमिलर टू इट्स पेरेंट के साथ हम उसकी मेटिंग करा रहे हैं, क्रॉसिंग करा रहे हैं, तो उसको हम बोलते हैं बैक क्रॉसिंग, यानी कि आप दोबारा से बैक जाके उसकी क्रॉसिंग करा रहे हैं, राइट. सो देखिए क्रॉसिंग किस टाइप की होती है, इन ब्रीडिंग होती है, दो तरीके से कर सकते हैं, इन ब्रीडिंग और आउट ब्रीडिंग, ठीक है. इन ब्रीडिंग में क्या होता है, अब ये तो हो गया आपका बैक क्रॉसिंग और ये हो गया आपका क्रॉस ब्रीडिंग, ठीक है. दो चीज़ें आपको समझ में आ गई, क्रॉस ब्रीडिंग क्या होता है, जैसे ए दो डिफरेंट जेनेटिकली डिफरेंट इंडिविजुअल्स को आप लेकर उनकी मेटिंग करा रहे हैं, देन यू आर प्रोड्यूसिंग अ हाइब्रिड, तो ये हो गया आपका क्रॉस ब्रीडिंग. एंड देन आप उसी जो हाइब्रिड है उसकी अगर उसके पेरेंट्स से मेटिंग करा रहे हैं, तो देन वो हो गया बैक क्रॉसिंग. अब इन ब्रीडिंग क्या होता है, ये बैक क्रॉसिंग या क्रॉस ब्रीडिंग आपका बेसिकली आउट ब्रीडिंग है ना. आउट ब्रीडिंग कर रहे हैं हम क्योंकि दूसरे इंडिविजुअल को हम दूसरी जेनेटिकली डिसिमिलर इंडिविजुअल की मेटिंग करा रहे हैं ना. इन ब्रीडिंग में क्या होता है कि एक ही फैमिली में आप ब्रीडिंग करा रहे हैं, सिमिलर इन ब्रीडिंग यानी कि इनसाइड वन फैमिली जो जेनेटिकली सिमिलर हैं ये लोग, है ना. इन ब्रीडिंग मतलब जेनेटिकली सिमिलर इंडिविजुअल्स की मेटिंग करा रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल जैसे
कि ब्रदर सिस्टर हो गया या फिर फादर डॉटर हो गया, इस तरीके से जो एनिमल का फैमिली ट्री है उसमें आप इनकी मेटिंग करा रहे हैं। देन नेक्स्ट वी हैव इज द लाइन ब्रीडिंग। अब लाइन ब्रीडिंग क्या होता है? लाइन ब्रीडिंग भी आपका इन ब्रीडिंग का ही एक पार्ट है, ठीक है, इन ब्रीडिंग का पार्ट है लाइन ब्रीडिंग, जिसमें कि आप जो आपके एनिमल्स की आप मेटिंग करा रहे हैं, ब्रीडिंग करा रहे हैं, वो बेसिकली डिस्टेंटली रिलेटेड है, ठीक है। तो इन ब्रीडिंग दो टाइप की होती है, क्लोज और लाइन ब्रीडिंग, क्लोज ब्रीडिंग और लाइन ब्रीडिंग। तो क्लोज ब्रीडिंग में क्या है कि एकदम ही क्लोज रिलेशनशिप में है, फॉर एग्जाम्पल फादर और डॉटर और ब्रदर और सिस्टर, इस तरीके का रिलेशन है उनके बीच में। और लाइन ब्रीडिंग में क्या करते हैं, ये लोग डिस्टेंटली रिलेटेड होते हैं, यानी कि उनका कोई कॉमन एंसेस्टर होगा लेकिन वो अभी एट प्रेजेंट क्लोजली रिलेटेड नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर ग्रैंड फादर है, कोई ग्रैंड फादर है, उस ग्रेट ग्रैंड डॉटर के साथ उसकी मेटिंग कराई जा रही है, तो उसको हम बोलते हैं लाइन ब्रीडिंग, यानी कि वो एंसेस्टर्स कॉमन है बट डिस्टेंट रिलेटेड है, ठीक है, डिस्टेंटली रिलेटेड है, एकदम क्लोज रिलेटेड नहीं है। सो दिस इज द टाइप ऑफ ब्रीडिंग। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स इज, पश्मीना इज प्रोड्यूस्ड फ्रॉम, दीज आर द गोट्स वराइटीज, ठीक है, गोट की ब्रीड्स हैं, उसमें हमें आइडेंटिफाई करना है कि किस गोट से हम पश्मीना जो है वो डिराइव करते हैं, पश्मीना वूल। तो वी हैव चेगू, चांगथांगी एंड गद्दी, एंड द नेक्स्ट ऑप्शन इज द बोथ ए एंड बी। तो चेगू जो आपकी गोट होती है वो आपको कहाँ मिलती है, ये देखने को मिलती है आपको ले वाले रीजन में, जम्मू कश्मीर बेसिकली रीजन में आपको चेगू वैरायटी देखने को मिलती है, और ये कुछ पार्ट्स ऑफ हिमाचल प्रदेश एंड हायर पार्ट्स ऑफ उत्तराखंड जो कि आपके तिब्बत बॉर्डर के पास में जो एरिया आता है वहाँ भी ये वैरायटी आपको देखने को मिलेगी, ब्रीड देखने को मिलेगी। द नेक्स्ट वी है चांगथांगी, चांगथांगी आपको मिलते हैं लाहौल एंड स्पीति एरिया में, और जम्मू सॉरी स्पीति एंड जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश एंड जम्मू एंड कश्मीर में आपको चांगथांगी मिलती है, और इन दोनों ही गोट से आप पश्मीना वूल जो है वो डिराइव कर सकते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पे बोथ ए एंड बी, ठीक है। गद्दी क्या होता है, गद्दी एक ट्राइब है वैसे, ठीक है, नोमैडिक ट्राइब है हिमाचल प्रदेश की, ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश में मेनली जो गद्दी काउज है वो मिलते हैं, और इन्हीं नोमैडिक ट्राइब के नाम पर, ये शेफर्ड्स हैं और इन्हीं ट्राइब के नाम पर हम इस गोट को गद्दी गोट बोला जाता है, ठीक है। तो इट्स मेनली फाउंड इन हिमाचल प्रदेश एंड इन फ्यू पार्ट्स ऑफ उत्तराखंड एंड जम्मू एंड कश्मीर। नाउ क्वेश्चन नंबर सेवेंथ इज, विच ऑफ द फॉलोइंग डिसीज ऑफ एनिमल इज ऑल्सो नोन एज कैटल प्लेग। So this is a very very serious problem or very serious disease that ultimately leads to the death of the cattle. So cattle plague हम बोलते हैं rinderpest को. So this is a virus. So rinderpest और cattle plague जो है ये viral disease है basically, ठीक है. तो इसमें आपको क्या होता है, viral disease है और बहुत ही fatal है. इसमें आपको cattle के eyes से, nose से, mouth से एक discharge जो है वो निकलता है. Then cattle also suffers from diarrhea, fever, ये सारे symptoms इसमें आते हैं, and it is very fatal and ultimately leads to the cattle death. So rinderpest हो गया. Then anthrax is a bacterial disease, ठीक है, anthrax आपका bacterial disease है, और इसमें क्या होता है, skin disorder है और skin ulcers जो है वो देखने को मिलते हैं, this is a bacterial disease. Then the next disease we have is ringworm. So ringworm आपकी ये भी skin disease ही है ringworm, लेकिन ये fungal disease है, ठीक है. और cattle के ऊपर क्या होता है, इसमें जो grey crust type form होता है, ठीक है, skin disease है, grey crust जैसे आपको patches देखने को मिलेंगे cattle की skin के ऊपर. Then the next we have the cowpox. Cowpox में क्या होते हैं, जो memory glands होते हैं, मेमरी ग्लांड्स होते हैं जहाँ से कि मिल्क प्रोडक्शन होता है, मेमरी ग्लांड्स, वहाँ पे आपको ब्लिस्टर्स और स्किन अल्सर टाइप के हैं वो देखने को मिलते हैं, ठीक है, लेजेंड्स और वुंड्स देखने को मिलते हैं, उसको बोलते हैं हम काउपॉक्स. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, दीज आर द ब्रीड्स ऑफ द कैटल, वी हैव टू आइडेंटिफाई विच ऑफ दीज इज करेक्टली मैच्ड ब्रीड्स ऑफ कैटल, एंड दीज आर द ज्योग्राफिकल रीजन वेयर दे आर फाउंड. So first one is Thirpakar. Thirpakar is found in Rajasthan. This one is correct. So this is a basically a district in Sindh region.
दिस इज़ अ डिस्ट्रिक्ट इन सिंध रीजन, और इसी डिस्ट्रिक्ट के नाम से इस कैटल को हम थिपाकर बोलते हैं, सिंध पाकिस्तान। ठीक है, सो जो एडजॉइनिंग रीजन है राजस्थान का सिंध से लगता हुआ, वहाँ ये कैटल पाई जाती है। इन द नेक्स्ट वी हैव कांकरेज। कांकरेज इज फाउंड इन द सौराष्ट्र रीजन और द रन ऑफ कच्छ ऑफ द गुजरात, दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट। देन वी हैव ओंगोल। ओंगोल, यस, दिस इज एन इंडिजीनियस कैटल विच बिलोंग्स टू द आंध्र प्रदेश। एंड ओंगोल जो बुल होते हैं, आपने सुना होगा तमिलनाडु में या आंध्र प्रदेश में बुल फाइटिंग होती है, राइट? सो दिस इज द ब्रीड ऑफ द बुल दैट टेक्स और दैट पार्टिसिपेट्स इन द बुल फाइटिंग, राइट? तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में जो बुल फाइटिंग होती है, वहाँ ओंगोल ब्रीड ऑफ कैटल और ओंगोल बुल जो होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। सो ऑल ऑफ दीज आर करेक्ट। करेक्ट ऑप्शन वुड बी ई है। Now the next question is, this is the current affair question, since we're talking about the livestock or the cattle. Now which state accounts for the maximum number of cattle in India as per the livestock census to 2019? Okay, this is the 20th livestock census and you need to identify which state has the highest number of the cattle. So West Bengal, Punjab, Uttar Pradesh, Bihar and Haryana, correct answer is aapka West Bengal. Okay, so there is a close tally between the West Bengal and the Uttar Pradesh. So West Bengal has around 19 million and Uttar Pradesh has around 18.8. So earlier Uttar Pradesh used to have the maximum number of cattle, now West Bengal has surpassed that value. Now the last question of today's session is, the biggest and the majestic milk breed of goat in India is, so which of the variety of the goat or breed of the goat is the biggest one and that produce a lot of milk, जिसकी milk yield जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, और it is also the largest breed of the goat in the India. Now the options हैं आपके beetle, जमुनापुरी, इसको जमुनापुरी भी बोलते हैं, जमुनापुरी भी बोलते हैं, then सुरती, then we have बारबरी और none of the option. So यहाँ पर जो correct answer है वो है आपका जमुनापुरी, alright? So Jamnapuri is the largest breed of the goat and it is found in the Itawa region of UP. So ye UP mein pai jati hai. Then beetle jo goat ki variety hai wo Punjab region mein aapko milegi. So next we have Surti. So Surti to humne bahut baar padh liya hai. Surti cattle, cows ke bare mein padha hai. Goat ye kya hai? Aapke Maharashtra se belong karti hai. नेक्स्ट वी हैव बारबरी। सो बारबरी जो गोट है वो नॉर्मली आपको मिलेगी हरियाणा, पंजाब और दिल्ली, ठीक है? सो दिल्ली, गुड़गांव वाला रीजन, हरियाणा, पंजाब इन सम पार्ट्स ऑफ यूपी में भी मिल जाती है, ठीक है? मोस्टली हरियाणा एंड पंजाब में मिलेगी। सो करेक्ट आंसर यहाँ पर था आपका बी, जमुनापुरी। ऑलराइट, सो दिस वॉज द लास्ट क्वेश्चन एंड दिस इज it with today's session. In case you have any queries, do post it down. All right, I'll see you in the next session. Till then, keep working hard, keep studying. All right, all the best.